Hello students, in this video we shall discuss about how the size of cation is always smaller than its parent atom and how the size of anion is always larger than its parent atom. Here in the given picture you can see the size of cation is smaller than that of size of anion. So to understand the concept why the size of cation is smaller than that of anion, we have to first understand the concept of ionic radius. So let's start with ionic radius to understand the why the size of cation is smaller and why the size of anion is larger than its parent atom. So let's begin with ionic radius. You can see in the ionic radius, it is what? It is the distance from the center of nucleus to the outermost point up to which any ion can exert its effect. Any ion. What does it mean? Remember one thing students, जो ये ionic radius होती है, ये किसी एटम के इलेक्ट्रॉन को डोनेट या इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने से बनती है. इट मींस आयनिक रेडियस की एग्जिस्टेंस कब होगी? व्हेन एन एटम लॉस इट्स इलेक्ट्रॉन और व्हेन एन एटम गेन इलेक्ट्रॉन्स, राइट? इट मींस जो आयनिक रेडियस इलेक्ट्रॉन के डोनेशन से या इलेक्ट्रॉन के एक्सेप्टेंस टेंडेंसी पे डिपेंड करेगी. अगर कोई एटम इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है, डोनेट करता है इलेक्ट्रॉन को, तो उस पर चार्ज आ जाएगा कैटायन, इट मींस पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा. और जो कोई एटम इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा, इट विल एक्वायर नेगेटिव चार्ज और उसको हम एनायन बोलेंगे, राइट? सो हियर इट मींस इट इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ न्यूक्लियस टू द आउटर मोस्ट पॉइंट अप टू विच एनी आयन मींस इट कैन बी कैटायन. कैटायन कब बनेगा? व्हेन एन एटम लॉस its electron, right? And when an atom gain electron from other atom, then it will become anion, right? Any ion, it can be cation or anion, can exert its effect, right? So in the given picture you can see that this is the internuclear. You can see the size of the cation is shown here by the red pen, and the size of anion, that is bigger in comparison to the size of this cation, this is shown by the blue pen. So here you can see the distance from the center of these two nearest neighbor atoms, this is called internuclear distance, right? And you know that this is the radius of cation. Means radius of cation means it is the distance from the center of nucleus to the outermost cell, electron present in the outermost cell, right? Here this is called radius of cation because it is a cation. And here this from here to here, this is what? This is anion. So it is what? Radius of anion. And it has been observed experimentally that radius of anion is always greater than radius of cation. Means radius of anion ग्रेटर होगी. किससे ग्रेटर होगी? रेडियस ऑफ कैटायन से, राइट? इस चीज को हम अभी शो करेंगे किस तरह से होगी. ये टू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट मोर क्लियरली वी शैल टेक द एग्जांपल ऑफ NaCl. नाउ व्हाट विल हैपन व्हेन NaCl डिसोसिएट? व्हाट वी विल गेट? वी विल गेट Na+ and Cl-, right? So if we see the electronic picture of this, what we will observe? We will observe like Na. Now sodium has how many electrons? You know, sodium has electronic configuration of, if you write the electronic configuration of sodium, it is what? 11 281. It means
valence cell electrons is 1. So if I write it by a dot, valence electron, I am writing only valence electron, this valence electron, right? This is represented by the dot, red dot. This was electron, valence electron of sodium. Remember, this is neutral here. This is neutral, no charge is there, right? So what will happen in case of chlorine? Phenochlorine. Chlorine is what? Atomic number of chlorine is 17. If you write its configuration, one can write 2, 8, 7, right? These 7 valence electron, we can write it in the form of dot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, right? Now what will happen? This Na electron, one electron of Na will donate its electron to this chlorine, right? Now what will happen? What you will see, sodium apna electron de raha, kitne electron de raha? 1. So it will acquire 1 positive charge. It means now sodium becomes sodium ion, and that carry positive ion because it is going to lose its 1 electron. So it acquire positive charge, and we know positive charge species ko hum kya bolte hain? Cation. It becomes cation. Na se kya ban gaya? Na plus. And because this chlorine is going to take 1 electron from this sodium, so is par kaun sa charge develop ho jayega? It will acquire negative charge. 7 to isi ke the. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and one more electron ye kisse lega? Sodium se. So it will acquire, right, this ek electron kyunki isne liya hai, so it will acquire 1 negative charge. So one can write it like this, right? And this become Na positive, right? Na positive, NaCl minus, right? So ionic radius, as we have already discussed, that ionic radius, it will occur when an atom loses its electron and other atom gain its electron, right? एक इलेक्ट्रॉन देगा तो दूसरा लेगा, तो जो देगा उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, उसको हम बोलेंगे क्या? दिस बिकम कैटायन. दिस इज व्हाट? कैटायन. और जिसने इसका इलेक्ट्रॉन लिया, जितने इलेक्ट्रॉन लिए, एक इलेक्ट्रॉन लिया तो एक नेगेटिव, दो इलेक्ट्रॉन लेगा तो दो नेगेटिव, राइट? सो इट विल बिकम, नेगेटिव वाले को बोलेंगे एन आयन, राइट? इसको क्या बोलेंगे? दिस विल बिकम कैटायन एंड दिस विल बिकम एन आयन, राइट? अब इसको स्टडी करेंगे. सपोज इफ वी लुक ओवर द साइज, साइज की हम बात करें, सोडियम का साइज लाइक इट इज हैविंग ए साइज लाइक दिस, सोडियम का ये साइज, राइट? और क्लोरीन का साइज वी कैन राइट इट लाइक दिस, क्लोरीन, राइट? नाउ आफ्टर लॉसिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन. आफ्टर लॉसिंग इलेक्ट्रॉन इसका साइज क्या हो जाएगा? स्मॉल हो जाएगा, लाइक दिस. दिस बिगर साइज एटम बिकम स्मॉलर आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ दिस कैटायन, राइट? और जो क्लोरीन था, क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन लिया, तो आफ्टर इट इज गोइंग टू लॉस इलेक्ट्रॉन, यू कैन अंडरस्टैंड इट लाइक दिस, राइट? तो इसका साइज क्या हो गया? दिस इज व्हाट? सोडियम. एंड नाउ दिस बिकम Na प्लस, राइट? और ये हमारे क्या था? Cl. आफ्टर गेनिंग 1 इलेक्ट्रॉन फ्रॉम सोडियम, व्हाट विल हैपन? इट्स का साइज क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा. नाउ इट विल बिकम Cl का साइज क्या हो जाएगा? इट विल एक्वायर दिस मच साइज. This become Cl minus, and this is what? This is anion, and this is anion, and this is what? Cation, right? So the size of
कैटायन स्मॉलर हो गया और साइज ऑफ एन आयन क्या हो गया, बिगर हो गया, राइट। इसकी जो रेडियस होगी, कैटायन की जो रेडियस, दिस मस दिस इज कॉल्ड रेडियस ऑफ कैटायन, और एनायन है तो एनायन की जो रेडियस होगी दिस इज कॉल्ड रेडियस ऑफ एनायन। एंड इट हैज बीन ऑब्जर्व एक्सपेरिमेंटली दैट रेडियस ऑफ एनायन इज ऑलवेज ग्रेटर देन, यू कैन सी दिस इज एनायन, रेडियस ऑफ एनायन इज ऑलवेज ग्रेटर देन रेडियस ऑफ कैटायन, राइट। सो फ्रॉम हियर वी हैव लर्न दैट रेडियस ऑफ कैटायन इज ऑलवेज ग्रेटर देन दैट ऑफ कैटायन, रेडियस ऑफ एनायन हमेशा किससे ज्यादा होगी, कैटायन से ज्यादा होगी। अब इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, लाइक ये तो हमने देखा कि किस तरह से हुआ, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने से क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन गेन करने से क्या हुआ, राइट, साइज पर क्या फर्क पड़ा। अब हम इस चीज को अंडरस्टैंड करने के लिए एक कंसेप्ट यूज करते हैं, और वो कंसेप्ट कौन सी है, इलेक्ट्रॉन डोनेशन और इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टेंस की जो टेंडेंसी होगी उस पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का क्या इफेक्ट होगा वो देख रहे हैं अभी हम। तो उसको देखने के लिए एक और डायग्राम हम हमारे पास, लाइक दिस, सोडियम, वी हैव टेकन दिस सोडियम, राइट, दिस इज द न्यूट्रल फॉर्म ऑफ सोडियम, व्हेन इट इज न्यूट्रल लाइक Na, दिस इज व्हाट Na, राइट, एंड दिस इज व्हाट कैटायन व्हेन इट एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ Na प्लस, कैटायन फॉर्म, कैटायन का साइज स्मॉल हो गया, देख सकते हैं आप, इसका बड़ा साइज है, स्मॉल साइज हो गया। नाउ हियर दिस इज क्लोरीन, राइट, क्लोरीन का साइज न्यूट्रल है, दिस इज व्हाट Cl, और जब इसने इलेक्ट्रॉन ले लिया तो इट विल बिकम Cl माइनस क्लोराइड आयन, एनायन हो गया, तो एनायन का साइज क्या है, बिगर हो गया, राइट। नाउ इफ वी लुक ओवर द स्टेटिस्टिकल डाटा यू कैन सी द साइज ऑफ द न्यूट्रल एटम दैट इज बिगर, दिस इज शोन बाय द ब्लू पेन, राइट। सो यू कैन सी दिस सोडियम हैज ए साइज 1.54 एंगस्ट्रॉम, 1.54 एंगस्ट्रॉम, राइट, एंड 1 एंगस्ट्रॉम इज इक्वल टू 10^-10 meter, राइट, एंड व्हेन आफ्टर लॉसिंग 1 इलेक्ट्रॉन व्हाट विल हैपन, इट विल कन्वर्टेड इनटू Na प्लस, कैटायन फॉर्म में आ जाएगा, और उसका साइज देख सकते हैं आप डिक्रीज हो रहा है, 1.16, 1.4 एंगस्ट्रॉम से 1.16 एंगस्ट्रॉम हो गया, राइट। ऑन द अदर हैंड इफ यू सी ओवर दिस क्लोरीन, व्हाट इज गोइंग टू हैपन इन केस ऑफ क्लोरीन, क्लोरीन जब न्यूट्रल था, व्हेन क्लोरीन इज न्यूट्रल उसका साइज देख सकते हैं आप, दैट इज 0.99 एंगस्ट्रॉम, जब इसने इलेक्ट्रॉन को गेन किया, नाउ इट बिकम्स एनायन क्लोराइड आयन, तो उसका साइज देखिए बढ़ गया 1.67 एंगस्ट्रॉम, राइट, एक्सपेरिमेंटल डाटा है ये, आप देख सकते हैं ये Cl माइनस का साइज बड़ा है, पेन से दिखाई दे रहा है, और जो ये Cl न्यूट्रल है इसको पेंसिल से मार्क कर रखा है, दिस स्मॉल रीजन, राइट। सेम थिंग इज हियर, सोडियम का जो साइज है न्यूट्रल का, दैट इज शोन बाय हियर ब्लू पेन, राइट, एंड हियर Na प्लस साइज विच इज स्मॉलर इज शोन बाय पेंसिल, राइट। सो वन कैन अंडरस्टैंड दैट इन फ्रॉम दिस स्टेटिस्टिकल डाटा व्हाट वन कैन कंक्लूड दैट द साइज ऑफ सोडियम व्हेन इट इज न्यूट्रल दैट इज 1.54 एंगस्ट्रॉम, एंड साइज ऑफ Cl व्हेन इट इज न्यूट्रल इज 0.99 एंगस्ट्रॉम, इट मीन्स सोडियम हैज बिगर साइज व्हेन इट इज न्यूट्रल, सोडियम इज बिगर इन साइज देन दैट ऑफ क्लोरीन, राइट, यू कैन सी फ्रॉम हियर इसका साइज बड़ा है, देखो सोडियम का दिखाई दे रहा पिक्चर में, और Cl का साइज क्या है, स्मॉल है, राइट। बट व्हाट हैपन्स आफ्टर लॉसिंग 1 इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन का लॉस किया तो Na क्या बन गया, Na प्लस कैटायन बना, तो इसका साइज कितना हो गया, 1.16 डिक्रीज हो गया, यू कैन सी हियर डिक्रीज हो गया, इससे कम हो गया, और क्लोरीन के केस में अपोजिट हो गया, क्लोरीन में क्या है, इसका साइज 0.99 था एंगस्ट्रॉम न्यूट्रल का, जैसे ही 1 इलेक्ट्रॉन लिया 0.99 से 1.67 साइज का हो गया, बढ़ गया, एनायन बनते ही साइज इंक्रीज हो गया, राइट। सो हाउ वन कैन अंडरस्टैंड दिस,
इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हमारे पास एक कैलकुलेशन वर्क हम करेंगे इसको अंडरस्टैंड करने के लिए। ये कैसे हुआ, हाउ इट हैपन्स। एटॉमिक नंबर, अब एटॉमिक नंबर है Na के केस में आपको पता है सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, सोडियम का एटॉमिक नंबर हुआ हमारे पास 11, सभी को पता है 11 एटॉमिक नंबर है राइट। और कैटायन है क्योंकि एटॉमिक नंबर तो सेम ही रहेगा, चाहे कैटायन भी क्यों ना हो एटॉमिक नंबर क्योंकि सोडियम ही है राइट। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने होंगे इसके अंदर, जितने आपको पता है एटॉमिक नंबर जितना होता है उतने ही नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं, तो ये भी 11 हो गया, इसका भी क्या हो गया 11 हो गया। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, अब सोडियम के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, जितने उसके अंदर प्रोटॉन है क्योंकि एटम एज ए होल न्यूट्रल होता है राइट 11 राइट। अब कैटायन में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, देखो कैटायन Na+ है, एक इलेक्ट्रॉन का लॉस किया है राइट 1+, इट मींस एक इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ, 11 में से एक माइनस करेंगे तो कितना आया 10। Na+ के अंदर हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर 10। न्यूक्लियर चार्ज जो इसका एटॉमिक नंबर है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है, प्रोटॉन्स प्रोटॉन 11 है, इसमें भी कितने हैं Na+ होगा तो नंबर ऑफ प्रोटॉन तो सेम होंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हुआ बस, प्रोटॉन तो सेम होंगे और जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं दैट इज कॉल्ड ए न्यूक्लियर चार्ज। अब रिमेंबर वन थिंग हियर, न्यूक्लियर चार्ज मींस द मैग्नीट्यूड ऑफ द न्यूक्लियर चार्ज, इधर इट इज Na न्यूट्रल और इट इज कैटायन Na+, द मैग्नीट्यूड ऑफ द न्यूक्लियर चार्ज इज रिमेन सेम, वेयर इज द चेंज नाउ, हियर वन चेंज इज देयर, 11 जो आपके प्रोटोन है 11 इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं, पुल कर रहे हैं अपनी तरफ, आप जानते ना कि न्यूक्लियस का जो टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की होती है, तो हियर 11 प्रोटॉन्स दे आर गोइंग टू पुल 11 इलेक्ट्रॉन्स राइट, बट हियर 11 इलेक्ट्रॉन्स 10 इलेक्ट्रॉन्स को पुल कर रहे हैं, जब 10 इलेक्ट्रॉन को पुल करेंगे यहां इलेक्ट्रॉन की संख्या कम होगी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हियर डिक्रीज, तो क्या होगा कि जो इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है, यानी इफेक्टिव जेड इफेक्टिव मींस इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, यहां 11 प्रोटॉन 11 इलेक्ट्रॉन को खींच रहे थे, अब यहां 11 प्रोटॉन 10 इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे तो यहां पर जो पुल लगेगा वो ज्यादा होगा, इट मींस इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज हियर इट विल बी मोर एंड हियर, क्योंकि 11 प्रोटॉन 11 इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे तो यहां इसके कंपैरिजन में क्या आ जाएगा लेस राइट। इट मींस इफ यू टॉक अबाउट द साइज, अगर लेस अट्रैक्शन है न्यूक्लियस का इलेक्ट्रॉन से तो उसका साइज कैसा हो जाएगा, दैट विल बी लार्जर, इट मींस सोडियम का साइज क्या होता है बड़ा होता है और यहां पर अट्रैक्शन ज्यादा है, मींस न्यूक्लियस प्रोटॉन जो है न्यूक्लियस के अंदर वो इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं अपनी तरफ सेल से, तो क्या होगा इसका साइज इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रॉन की टेंडेंसी ज्यादा होगी न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्ट होने की, ज्यादा टेंडेंसी होगी तो इसका साइज क्या आ जाएगा स्मॉलर राइट, इसका साइज क्या आ गया स्मॉलर। सो फ्रॉम दिस रीजन वन कैन फाइंड दैट सोडियम का जो साइज है Na का लार्जर, आप देख सकते हैं सोडियम का साइज कितना 1.54 और Na+ का क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा हो गया राइट तो स्मॉलर हो गया 1.16 ऑंगस्ट्रॉन्ग। सेम थिंग हम देखते हैं किसके अंदर, पेरेंट एटम हमारा Cl है और एनायन हमारा कौन सा है Cl-। अब आपको पता है एटॉमिक नंबर क्लोरीन का कितना होता है 17 राइट, और एनायन का भी कितना आ जाएगा Cl है क्योंकि 17। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हियर, प्रोटॉन कितने हो जाएंगे, जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है आपके प्रोटॉन कितने हो जाएंगे जो यहां पर आपके एटॉमिक नंबर के बराबर, एटॉमिक नंबर 17 सो हियर अगेन यू विल हैव 17 राइट। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स राइट, इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे 17 बट हियर Cl- है, एक इलेक्ट्रॉन इसने लिया है Na से तो यहां पर 17+1 तो कितना आ जाएगा 18 राइट। न्यूक्लियर चार्ज क्या है यहां पर 17 है राइट, न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, प्रोटॉन दोनों में 17 है तो
तो 17 हो गया, राइट। अब बात करें हम जेड इफेक्टिव मैग्नीट्यूड, रिमेंबर वन थिंग, मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियर चार्ज इज सेम इन बोथ द केसेस, वेदर इट इज पेरेंट एटम और इट इज एन आयन, राइट, दैट विल रिमेन सेम। बट वन थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड दैट हियर 17 प्रोटोन 17 इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं, पुल कर रहे हैं, और यहां पर 17 प्रोटोन 18 इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं, यानी यहां पर इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा होगी, इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन भी होता है, रिमेंबर, राइट। तो यहां पर होगा क्या, यहां पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हो गई, एक्सीड हो गए 1 से, राइट। तो क्या होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज होगा कंपैरेटिवली यहां पर क्या होगा, लेस इन केस ऑफ एनायन एंड मोर इन केस ऑफ, बिकॉज 17 को खींच आसानी से खींच सकते हैं, और 17-18 को खींचने में थोड़ा सी प्रॉब्लम होगी, मींस लेस होगा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, जेड इफेक्टिव मींस इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। तो यहां पर क्या आ जाएगा हमारे पास, जेड इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इन केस ऑफ पेरेंट एटम दैट विल बी मोर। इफ इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज इज मोर देन व्हाट विल हैपन विद द साइज, साइज विल बी स्मॉलर, साइज विल बी स्मॉलर। सीएल एटम का साइज देखो 0.99 एंगस्ट्रॉम है, राइट। और यहां पर जब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज लेस है, अट्रैक्शन कम है तो मींस आप समझ सकते हैं रिपल्सन ज्यादा होगी, रिपल्सन ज्यादा होगी तो साइज क्या जाएगा, बढ़ जाएगा, मींस साइज बिकम लार्जर। सीएल माइनस का साइज देख सकते हैं आप 1.67 एंगस्ट्रॉम, और सीएल का क्या है, स्मॉलर साइज है 0.99 एंगस्ट्रॉम, राइट। सो वी हैव understand the concept why the size of cation is always smaller, size of cation is always smaller than its parent atom, and size of anion is always larger than the its parent atom. Now we have one question, arrange the following in order of increasing radii. So we have given two questions, one is iodine, iodine plus, that is cation, iodine minus, anion, and second is lithium and Li plus. As we know from our previous knowledge that size of anion is always greater than that of its parent atom, right? And size of cation is always smaller than that of its parent atom. So, iska answer kya jayega? Size kiska jyada hoga? Size sabse jyada hoga I minus ka. राइट किससे, आई से, और कैटायन का साइज सबसे कम होता है तो आई प्लस सबसे कम, इट मींस ग्रेटर किसका आ जाएगा, आई माइनस का लार्जर साइज, उसके बाद आई और फिर कैटायन का, राइट। दिस इज अवर कैटायन एंड दिस इज अवर एनायन, और ये हमारा क्या है, दिस इज अवर न्यूट्रल एटम, राइट, और यू कैन कॉल इट पेरेंट एटम, पेरेंट एटम, राइट। दिस इज द आंसर ऑफ अवर फर्स्ट क्वेश्चन। नाउ सेकेंड, एल आई और एल आई प्लस में है, आपको पता है कैटाइन का साइज क्या होता है, कैटाइन साइज इज ऑलवेज स्मॉलर, कैटाइन का साइज हमेशा क्या होता है, स्मॉलर होता है, किससे, पेरेंट एटम से। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, एल आई प्लस इज स्मॉलर देन दैट ऑफ एल आई, राइट। सो दिस इज अवर आंसर। आई होप यू हैव अंडरस्टैंड द कंसेप्ट बिहाइंड द कैटाइन एंड एनायन, हाउ द साइज ऑफ कैटाइन इज स्मॉलर देन दैट ऑफ इट्स पेरेंट एटम, एंड हाउ द साइज ऑफ एनायन इज लार्जर देन that of its parent atom. Thanks for watching this video. Have a great day. Good day. Thank you.